साउंड इफेक्ट एक ऐसी चीज है जो एक बोरिंग से बोरिंग वीडियो को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकता है। बट हाउ टू डाउनलोड साउंड इफेक्ट इन फ्री, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो पहले आप लोग कुछ साउंड इफेक्ट सुनो, देन उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ कि आपको इनको डाउनलोड कैसे करना है। तो आपको इन सारे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे करना है, तो सिंपली से आपको टेलीग्राम पे जाना है और वहाँ पर आपको सर्च करना है टेक्निकल सूर्या, मेरा चैनल आ जाएगा। एंड यहाँ पर आपको सर्च करना है साउंड इफेक्ट एंड यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। तो आप लोग यहाँ से डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज कर सकते हो।